precisely to express our very, very deep concern at the developments that are going on in UP. Soon after the CAA was passed in the parliament, popular protests against this violation of the Indian constitution erupted all across the country. In Uttar Pradesh, this violence was responded to by the Chief Minister of Uttar Pradesh, Yogi Adityanath, in the most uncharacteristic and unusual and condemnable manner, where he said, "Iska hum badla lenge." That is, we shall take revenge for people who are opposing the CAA. Now, the first point I'd like to say is that here are some of those on whom the UP government took revenge for not having done anything illegal or violated any section of the Indian law, but they were detained and finally had to be released on bail after 3 weeks of being tortured in the jails. They will tell you their experience. But this entire question of it being, when we say it is unconstitutional or anti-constitutional, it is because CAA, for the first time in the 70 years of our republic, first time introduces religion as a category for granting of citizenship. Our constitution forbids this. And this is something, therefore, not only unconstitutional, but it is anti-constitutional. All the arguments that the Prime Minister, Home Minister are giving, leave all that aside. All of them are wrong, all of them based on blatant untruths. But keeping them aside also, the fact that religion is being linked to citizenship itself is anti-constitutional. And protecting the Indian constitution from being violated is the highest form of Indian patriotism. So this government, the Prime Minister, Home Minister, the Chief Minister of UP, charging all those who are opposing the CAA, the NRC and the NPR as being anti-national or speaking the language of Pakistan. I mean, this is utter nonsense, because what all the protesters are doing is upholding the Indian constitution, which is the highest form of patriotism, taking oath on the preamble and using the tricolor as the symbol of their protests. So therefore, this Badla Lenge Hum resulted in 21 people being killed in UP. All the killings or deaths in this protest movement against the CAA, NRC, NPR across the country, the only states where deaths took place, and that too due to police firing, were in the BJP-ruled states of UP, Assam and Karnataka. These are the three states only where you have these sort of deaths. There's no violence anywhere else in the country. But even 2 weeks later, the UP government has not been able to show who is responsible for this violence. It's not been able to show any evidence of anybody indulging in violence and destruction of property. Except the other BJP leaders in other states, like you have the president of the BJP in West Bengal. He says, "My BJP governments have shot down protesters like dogs." This is his exact quote. Very proudly, he's saying that his BJP chief ministers have shot down protesters like dogs. Another UP minister is on record saying, "We will bury all the protesters alive." And that is what the BJP is capable of. It is they who are now inciting violence by making such statements. And Lucknow, Kanpur, Meerut and Bijnor have been the most affected by police violence. Police goes to the houses, the videos are viral in social media. Police goes to the houses, destroys properties, and then now turns around and picks up innocent people and asks them to sign affidavits saying that they are the ones who destroyed properties and public property, and on that basis to persecute them.
No, this is something absolutely a sort of a police state that has been established, and this is completely against our constitution, the secular democratic republic that is India, that this constitution defines defines us as. And till date, not a single family whose property and houses have been destroyed. The pathetic cases where a grandfather was saving money for his granddaughter's wedding. All that was looted. The house was ransacked. Now the wedding, of course, will be postponed. But then even when that will be held is not, I've been very uncertain, because there's nothing left in that household. I mean, this is the manner of destruction that are giving, and now they are giving notices. One was to get innocent people to sign affidavits by force. Now giving notices to innocent people saying that you have damaged public property, so therefore you pay the compensation. Takes us back to the time when the British colonial rule used to impose fines for civil disobedience movements and hartals, picking up innocent people, saying that you have to pay for the damage to public property. This is the sort of a situation that has arisen in UP. Now hundreds of people have been arrested, and in all the court procedures that have happened, in not one case has the UP government been able to establish any evidence of such attack done by the people. The UP government has now started a new method of enrolling people called the police mitras, volunteers to be enrolled without any procedure. And we know who such volunteers will be under this UP government. The Swayamsevaks, the RSS people, they are being equipped with lathis, with uniforms, with badges, and they are passing around as though they are official authorities. There is no procedure at all adopted how they will be recruited, who will be recruited, what are the qualifications for such a recruitment. And we have had, the left parties also had, all our activists being arrested and jailed. And the entire context that is being built up is that this is only the Muslims are protesting. Out of the 63 left activists arrested in Varanasi on the 19th, when we gave an All India protest call, out of the 63, only 13 were Muslims. All the rest, 50, were non-Muslims. This movement has cut across religion. It has cut across caste. It's cut across our cultural differences, languages. This is the fight for India's ethos, its essence, its secular democratic constitution. And that is why here, in this sort of a situation, we have here with us, Comrade Binda will, we have a former IG of UP, Inspector General, Shri Devapuri, S.R. Devapuri, Rampuri, who was retired, who is now retired, of course, and he is the national spokesman of the All India People's Front, and he was the IG of the state for out of 1972 batch. He was arrested. He was tortured for 21 days. A former senior officer to the rank of the IG of police. And then Mr. Deepak Kabir, who is a social cultural artist, founder of Dastak, that is to my extreme right. You must have seen him on the television where he narrates the sort of torture that he's been through, and for the 3 weeks that how he was treated in the jails. Dr. Pawan Rao Ambedkar, an assistant professor in mathematics. He was picked up as saying one of the protesters, and he's the founder of the he was a mathematics at the
Which institute was this? Amethi Institute. At the Amethi Institute. So a former police officer, a social activist, who was a contemporary of mine in the student movement, and a retired police officer, a social activist, and an academician, a professor. These are the sort of people who have now who have been arrested randomly, and this establishment of a police state that is happening in the Uttar Pradesh is completely unacceptable. It is an affront on the Indian Constitution and the rule of law. And we are here, our honorable colleagues and senior leaders of various parties are here. We are here to express our solidarity and our protest at what is happening and calling upon the governments, not only UP, but all the governments, to uphold the rule of law and the Constitution. मैं एसआर दारापुरी, 1972 बैच का आईपीएस ऑफिसर हूँ, किरण बेदीस बैचमेट. मैं 2003 में रिटायर हुआ था. वो मैं 2003 में रिटायर हुआ था. मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ, ह्यूमन राइट्स पे काम करता हूँ, और मैं पॉलिटिक्स में भी हूँ. जैसा बताया, मैं ऑल इंडिया पीपल्स फ्रंट का नेशनल स्पोक्स पर्सन हूँ, और 2014 और 2019 में मैं पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़ चुका हूँ. जैसा बताया कि जब ये कैब आया था, उस समय भी हम लोगों ने विरोध किया था, पॉलिटिकल लेवल पे और सोशल लेवल पे हम लोग जो ऑर्गेनाइजेशन किया था. और जब CA हो गया, तब हम लोगों ने डिसाइड किया, सब लोगों ने, पॉलिटिकल पार्टीज ने मिलके और सोशल ऑर्गेनाइजेशन मिलके, कि 19 दिसंबर को हम लोग वहाँ पर एक परिवर्तन चौक है, वहाँ पर एक जो है शांतिपूर्ण प्रदर्शन करेंगे. अब उसकी सारी पब्लिसिटी हो गई थी. जब 19 दिसंबर की तारीख आई, तो सवेरे से पुलिस ने मेरे घर पर आके मुझे होश अरेस्ट कर लिया. सवेरे 7 बजे से लेके शाम 5 बजे तक जो है आई वॉज अंडर हाउस अरेस्ट. उस दौरान मैंने इतना ज़रूर किया कि एक पोस्टर लेके नागरिकता बचाओ, मैंने अपने घर के गेट के सामने खड़ा होकर एक फ़ोटो खिंचवाया और उसको फेसबुक पे डाल दिया. इसके बाद मैं बराबर मॉनिटरिंग करता रहा कि क्या हो रहा क्या हो रहा. तो मुझे बराबर 4 बजे तक पता चला कि सब चीज़ शांतिपूर्ण ढंग से हो रही है. हज़ारों की तादाद में लोग परिवर्तन चौक पर इकट्ठा हो गए हैं. पर उसके बाद 4:30-5 बजे जब मुझे खबर मिली कि वहाँ पर हिंसा हो गई है, तो तब मुझे इस बात की बहुत चिंता हुई. इस पर मैंने तुरंत, जो हमारे सोशल एक्टिविस्ट थे, सिविल सोसाइटी के लोग थे, उनके साथ बातचीत करना शुरू किया. एक आइडिया मेरे दिमाग में आया कि हमें तुरंत एक सिविल पीस की सोसाइटी, सिटीजन पीस कमेटी एक बनानी चाहिए, और उसके माध्यम से हमें पब्लिक को जो है एजुकेट करना है, ताकि वो किसी से गुमराह ना हो, और जो प्रशासन है उसके साथ बातचीत करनी है कि वो लोगों का प्रोसिक्यूशन नहीं करे. ये सारा काम मैंने जो शाम तक किया, और रात में मैंने एक पोस्ट डाली कि हिंसा कतई बर्दाश्त नहीं, विरोध और प्रतिरोध जो है शांतिपूर्ण ढंग से होना चाहिए, जो मेरी फेसबुक पे है. ये सारी कार्रवाई करके मैं सो गया. अगले दिन 20 दिसंबर को लगभग 11 बजे मेरे घर पर जो है पुलिस आई, CO आया, इंस्पेक्टर आया, 2-3 गाड़ियां आई. उन्होंने मुझे नीचे बुलाया. मैं बिना को खास कपड़े पहने जो है नीचे चला गया. मैंने उनसे पूछा कि आप क्या मुझे गिरफ्तार कर रहे हैं. उन्होंने कहा कि नहीं, हम आपको गिरफ्तार नहीं करें, आपको थाने पर चल के बैठना है. तो मैंने सोचा कि हो सकता है 151 की अरेस्ट हो, सवेरे ले जाएंगे, शाम को छोड़ देंगे. मेरे दिमाग में ये बात आई, मैं उनके साथ चला गया. वहाँ शाम 5 बजे तक मुझे थाने पर बैठाए रखा. 5:30 बजे वहाँ का इंस्पेक्टर लेके मुझे हजरतगंज थाने पे गया. वहाँ इंस्पेक्टर से मैंने फिर पूछा कि क्या मुझे गिरफ्तार कर रहे हैं, तो उसने बड़ा टॉन्टिंग वे में कहा कि हाँ 39 हो गए हैं, आप आज 40 में है. मैंने कहा इट इज़ वेलकम, आप मुझे गिरफ्तार करिए, आपको करना है. उसके बाद मुझे थाने पर बैठा दिया गया. 8 बजे के करीब जो रिमांड मजिस्ट्रेट होता है उसके सामने पेश किया गया. मैंने अपनी बात रखी. रिमांड मजिस्ट्रेट ने कहा कि इनके खिलाफ बताइए क्या इनका आरोप है, ये तो अपने घर पर नजर बंद थे, इनकी जो फेसबुक है उस पर कोई किसी प्रकार की बात नहीं. उन्होंने कहा कि मैं इनका रिमांड नहीं दूंगा, उन्होंने मना कर दिया. और वो जो सब इंस्पेक्टर था, आईओ था, वो हाथ पैर जोड़ता रहा, वो नहीं माने. उसके बाद इंस्पेक्टर आया, 1 घंटे तक वो हाथ पैर जोड़ता रहा, मजिस्ट्रेट ने मेरा रिमांड नहीं दिया. फिर उन्होंने क्या किया, मुझे नीचे जिम में भेज दिया, और 4 घंटे के बाद मुझे थाने पर ले आए और ला के जहाँ दफ्तर होता वहाँ बैठा दिया. और आके पुलिस ने क्या लिखा, पुलिस ने ये लिखा कि हम रिमांड लेने के लिए गए थे, परंतु रिमांड मजिस्ट्रेट अवेलेबल नहीं हुए,
आप पुलिस का झूठ देखिए, मैं पेश होता हूं, मेरे सामने वो लिखते हैं कि मैं एसएसपी को आपके खिलाफ लिखूंगा और पुलिस लिखती है कि मैं वो अवेलेबल नहीं है। इसके बाद दूसरा, मुझे पुलिस 20 तारीख को 11:30 बजे घर से गिरफ्तार करती है, परंतु पुलिस मेरी गिरफ्तारी शाम को 7 बजे, रात में 7 बजे किसी पार्क से दिखाती है, उस पार्क का मैं नाम नहीं जानता। तो ये मैं जानता हूँ पुलिस ऐसा करती है, पर एक आईजी रैंक का ऑफिसर जो सारे कैदे कानून जानता है, उसकी गिरफ्तारी जो है वो सवेरे 11:30 बजे से ना दिखा के रात को 7 बजे दिखाई जाती है। उसके बाद मुझे थाने पर बिठा दिया जाता है और मैं कोई खास कपड़े नहीं पहना था, सर्दी की रात है, मैं कहता हूँ आप मुझे कंबल दीजिए, वो कहते हैं हम आपको कंबल नहीं देंगे, मैं फिर कहता हूँ मुझे कंबल दीजिए, उन्होंने कहा कि आपको कोई कंबल नहीं दिया जाएगा। मैं सारी किसी तरह से मैं अपने बेटे से फोन करके कंबल मंगवाता हूँ और मैं कंबल ओढ़ के बैठता हूँ। अगले दिन 5 बजे तक मैं वहीं बैठा रहता हूँ, फिर मुझे लेके गाड़ी में लेके दूसरों के साथ जो है जेल ले जाया जाता है और वहां पर जो रिमांड मजिस्ट्रेट होते हैं उनके सामने पेश किया जाता है, मैं वही बात दोहराता हूँ, परंतु वो नहीं मानते और मुझे 14 दिन का जो है जेल रिमांड जो है दे देते हैं। और वहां पर जो है 9:30 बजे रात में 21 तारीख को 9:30 बजे मैं बैरिक में पहुंचता हूं और इस दौरान मुझे खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया गया, जबकि अरेस्टेड पर्सन का एक राइट होता है कि उसको खाना दिया जाना चाहिए। जब मुझे रिमांड मजिस्ट्रेट के सामने ले जा रहे थे तो मैंने कहा कि मैं अपने वकील को बुलाना चाहता हूं, उन्होंने कहा आपको कोई वकील जो है वो नहीं दिया जाएगा। मैंने कहा कि आपने मेरा 161 का बयान नहीं लिखा, उन्होंने कहा हमें जो लिखना था लिख लिया। तो इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि जो पुलिस एक आईजी रैंक के 32 साल की सर्विस वाले के साथ इस प्रकार से सारा जाल बट्टा करती है, सब झूठ करती है, वो एक आम आदमी के साथ क्या करती होगी। और उसके बाद मैं जेल जाता हूँ, वहां पर जो है दो बड़ी चीजें मेरे जानकारी में आती हैं। अगले दिन जब मैं जो गिरफ्तार हुए लोग हैं उनसे मैं मिलता हूँ, एक तो बड़ी बात मुझे ये आती है कि उस थाने पर और एक दूसरे थाने पर जितने भी लोग गिरफ्तार करके आए थे सबकी बहुत बुरी तरह से पिटाई की गई, और जितने गिरफ्तार लोग थे उनमें केवल 2 लोगों को छोड़ के, मुझे और एक मोहम्मद शेफ जो हाईकोर्ट के एडवोकेट है, इन 2 लोगों को शायद हमारी उम्र का लिहाज किया, उनको 2 को छोड़ के कबीर जो है एसएसपी अपने सामने निकलवा के इनको पीटते हैं, कहते हैं इतना पीटो कि कम से कम 1.5 इंच इनका पीछा जो है वो उठ जाना चाहिए। और ये अंबेडकर है इनको पीटा जाता है, सफर जफर है उनको पीटा जाता है, मेरे साथ 3 लड़के और जाते हैं उनको बुरी तरह से पीटा जाता है। एक तो सबकी पिटाई की गई, वो शायद इसीलिए की गई, जोगी ने कहा था कि हम बदला लेंगे और सबक सिखाएंगे, तो उन्होंने सबक सिखाया, ठीक है वो सिखा सकते थे कस्टडी में कर से। एक दूसरी बड़ी बात जो मुझे वहां जेल में पता चला, जो लोग थे उन्होंने मुझे बताया कि जब 19 तारीख को हमें गिरफ्तार करके घटनास्थल से गिरफ्तार करके थाने पर लाया गया, उसमें जो मुसलमान थे उनको तो अलग निकाल लिया गया, जो बाकी लोग बचे थे वो आरएसएस और बीजेपी के लोग थे जो कि मौके से पकड़ कर आए थे, थोड़ी देर इधर उधर टेलीफोन हुआ उसके बाद उनको सबको छेड़ दिया। इसलिए मेरा ये आरोप है कि वहां पर जो हिंसा है वो आरएसएस और बीजेपी के लोगों ने उस भीड़ में जाके जो हिंसा करवाई है, जबकि वहां पर जो लोग 4:30 बजे तक प्रदर्शन कर रहे थे वो सारे के सारे पीसफुल थे। इसी संबंध में यही बात जो है मुझे एक बहुत बड़े इंटरनेशनल मीडिया के कॉरेस्पॉन्डेंट ने बताया कि मैं यूपी के सारे शहरों में गया हूं, हर एक जगह पर यह बात आई है कि वहां पर अजनबी लोग थे। लखनऊ के प्रेस में भी 20 तारीख को ये बात छपी थी कि उस घटनास्थल पे कुछ ऐसे लोग थे जो बाहरी लोग थे, तो वो जो लोग हैं वो आरएसएस और बीजेपी के लोग थे जिन्होंने जानबूझ के वहां पर हिंसा भड़काई ताकि हमें बदनाम किया जा सके और हमें विक्टिमाइज किया जा सके। एक और बड़ी बात जो है मुझे ये पता चला कि वहां पर जो मैं तो हाउस अरेस्ट में था, वहां पर जो लोग इकट्ठा हुए थे उसमें नहीं थे, उसमें संख्या में मुसलमान लोग थे जो कि वहां पर कार्यक्रम कर रहे थे, और इसी प्रकार से जो गिरफ्तारियां हुई हैं उसमें भी बहुत बड़ी संख्या में गैर मुसलमान लोग हैं। तो ये इस योगी सरकार की जो कोशिश थी कि हम इसको पुलिस बना मुसलमान करेंगे और फिर मुसलमानों को फिक्स करेंगे, हम लोगों ने लखनऊ की जो सांझी संस्कृति है, हम लोगों ने योगी का ये जो साजिश थी उसको बिल्कुल विफल कर दिया, हमने पुलिस बनाम जो है वो मुसलमान नहीं होने दिया।
तो ये जो सारा किया गया, मुझे टारगेट क्यों किया गया ये भी मैं कहना चाहता हूं। मैं मानवाधिकार पे काम करता हूं, पीपल यूनियन फॉर सिविलिटीज का मैं उत्तर प्रदेश का वाइस प्रेसिडेंट हूं, और उत्तर प्रदेश में खास तौर से जोगी जी का जो ठोको अभियान चल रहा जिसमें 5000 से ज्यादा जो है वो एनकाउंटर किए जा चुके हैं, उनमें से 99% एनकाउंटर जो है वो फर्जी है, मैं एक सीनियर पुलिस ऑफिसर के दावे के तौर पर कहता हूं। और पीजीसीएल की तरफ से हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका दायर कर रखी है जिसमें स्टेट को नोटिस जारी हो चुका, और मैंने उत्तर प्रदेश पुलिस के एक साल का आरटीआई के अंडर जितने एनकाउंटर हुए सबका डेटा लेके मैंने जो है सुप्रीम कोर्ट में पेश किया। एक तो ये कारण था, और दूसरा मैं पॉलिटिक्स में हूं, मैं स्पोक्स पर्सन हूं, सारे प्रेस रोड जो है इसके खिलाफ मेरे उससे चाहते रहे, मैं 2 बार चुनाव लड़ चुका, तो मुझे मेरे खिलाफ पॉलिटिकल वेंडेटा भी था, और जो मैं ह्यूमन राइट्स के पक्ष में जो कार्रवाई करता रहता था वो भी एक कारण बना है। तो वहां पर आज की खुशी है कि योगी सरकार लखनऊ में और लखनऊ के बाद पुरुष बनाम मुसलमान करने में बिल्कुल वापस गई है, वहां के हिंदू सिख ईसाई जितने लोग थे सब ने मिलकर योगी की जो विफलता थी उसको जो है वो किया है। तो ये मेरी कहानी है। बहुत शुक्रिया दिल्ली प्रेस क्लब का और आप सबका। अब क्या कविता, क्या फ्लर्ट, क्या इश्क मेरी जान, मैं जिस मुल्क में रहता हूं वो बीमार बहुत है। दोस्तों ये जो दौर हुआ, पता नहीं आपने कितना देखा होगा, बहुत सारा नेशनल इंटरनेशनल मीडिया कवर कर रहा है। 19 तारीख आप सब जानते हैं कि बहुत सारे लोग, जैसे संसद में बहस हो रही है वैसे बाहर भी हो रही है कि नागरिकता कानून सही है या गलत, ये दो डेमोक्रेटिक स्टेट में रहने वाले लोग आपस में जूझ रहे हैं और उनका काम है लोगों तक पहुंचाना, हम भी यही कर रहे थे। जामिया के अंदर जब जो घटना हुई थी उसके खिलाफ पूरे देश में एक गुस्सा था और हमने लखनऊ में हजरतगंज पे एक प्रोटेस्ट रखा। उस प्रोटेस्ट में भी हमारी लाइन बिल्कुल साफ है कि ये किसी रिलीजियस बाउंड्री में या उसमें नहीं आंदोलन जाएगा, ये कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने की लड़ाई है। वो कहते हैं डिबेट करें, कोई भी आके डिबेट कर ले, हम तैयार हैं कि कहां पे क्या गड़बड़ हो रही है। उसके बाद वहां पुलिस 144 नहीं लगी थी, पुलिस से कुछ उसने सब नोट किया, सारी रिकॉर्डिंग कराई, ऐसे जैसे कोई बहुत खुफिया काम करने जा रहे हैं। एक आम सी चीज, एक प्रोटेस्ट हो रहा है, गुस्सा हो रहा है, उसको भी इस तरीके से करना। 19 तारीख लखनऊ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, सिर्फ लखनऊ के लिए कोशिशों से पूरे देश में कई जगह करवाया गया था, क्योंकि 19 तारीख हमारी साजी शहादतों का दिन है, अशफाक और बिस्मिल को उस दिन फांसी पर चढ़ाया गया था। काकोरी कांड था और काकोरी कांड की सुनवाई उसी गांधी प्रतिमा के पीछे जीपीओ पार्क में हुई थी हमारे यहाँ, इसलिए हमने डिसाइड करा था कि हम बेगम हजरत महल पार्क से जीपीओ जाएंगे, और ये रूटीन है, हम लोग अक्सर आंदोलन करते हैं। हमें भी इतना नहीं अंदाजा था, लेकिन जिस तादाद में बच्चे, टीचर्स, स्कूल के लोग, महिलाएं, आम नागरिक निकले हैं, हम सोच रहे थे 1000 लोग होंगे, 1500 होंगे, लाखों लोग लखनऊ की सड़कों पे, किसी को कुछ नहीं पता, सब चले जा रहे हैं। और प्रशासन ने मेट्रो कैंसिल कर दी, रोक दी, उसने सारे बैरिकेडिंग लगा दिए थे। अलग अलग जब्तों में सवेरे मैं और मेरी वाइफ वीना एक मोटरसाइकिल से, वो सब फेसबुक पे सब लाइव है, आपको बहुत चीजें मिल जाएंगी, निकले, रोक दिया गया, हम लोग पैदल गए, उसके बाद डिटेन कर रहे थे, हम लोग बचते हुए जीपीओ तक पहुंचाया। वीना, मेरी दोस्त अमन, अबीब, अमित और तमाम लोग वहां पे अरेस्ट किए गए जीपीओ पे, 3 बार गिरफ्तारियां हुई, ले जाके वो लोग गाना गाते हुए, सब रिकॉर्डेड है। मैं, 2 बुजुर्ग लोग थे उनको लेकर पहुंचा हूं, एक हमारे लेखक साथी थे और संस्कृति कर्मी थे वहां पे, अब चाय पी, फिर हमारा एक और दोस्त आ गया और हम लोग वहां से लखनऊ यूनिवर्सिटी गए। वहां पे दोनों तरफ 400-500 लोग रुके हुए थे, भाषण दिए हैं, गाने गवाए हैं और हमारे ही बहुत से भ्रम टूटे हैं। वहां पे नदवा के बच्चे हैं, बहुत सारे लोग हैं, सब हम इंकलाब जिंदाबाद भले बोले, वो भारत माता की जय भी बोल रहे हैं, वंदे मातरम भी बोल रहे हैं, लड़कियां हैं, महफूज हैं, बिल्कुल कंफर्ट। वो रिकॉर्डिंग्स आप देखिएगा, डिलीट करिए, इन लोगों ने इतना आतंक पैदा कर दिया है, एक दो वीडियो निकल के आ रहे हैं, इतना पीसफुली हुआ है। परिवर्तन चौक पे उस दौरान में एकदम से पथराव हुआ और 5-6 गाड़ियां फूंक दी गई। गाड़ियां इतनी आसानी से नहीं फूंक सकती है, वहां फोर्स थी, 5 मिनट के अंदर 7-8 गाड़ियां बिल्कुल राख हो जाना।
इतना हम लोग गए, उसके बाद कुछ लोगों को रेस्क्यू किया, कुछ घायलों को पहुंचाया है। तो लेकिन तब तक ये नहीं लगा था, योगी जी ने उसके बाद जो कहा है, और मुझे नहीं लगता पुलिस को भी थोड़ा समय चाहिए होता अपराधियों को पहचानने के लिए। आप जितने भी तेज हो, नकाबपोश पहने हो, आपको विजिट करेंगे, देखेंगे, ढूंढेंगे, लेकिन जो सूत्र बताते हैं बिल्कुल गालियां दी गई हैं, और इन लोगों ने उसके बाद जो मिला उसे उठाया, जो मिला उसे उठाया और बुरी तरह मारा। आप गुस्से में मार सकते हैं जब घटनास्थल से पकड़ते हैं, या किसी से कुछ कबुलवाना हो तो आप मारेंगे कि भाई हमें पता करना है। हमारे साथी लापता थे, मैं पता कर रहा था, और अगले दिन सुबह मैं ढूंढने गया हूं, वहां पर उसने मुझे पकड़ा है पूरी तरह, कुछ नहीं, मैं खुद थाने गया हूं, पूरी बांध के पिटाई हुई है। उसके बाद एसएसपी जो सीनियर ऑफिसर है उसने यही करवाया, और उसने चलते समय कहा मेरे बाल खुल गए थे, तो उसने कहा था ये लंबे बाल हैं, ये कम्युनिस्ट रखते हैं, मोदी जी कहते हैं हम कपड़ों से पहचानते हैं, वो उसने कहा ये लंबे बाल वाले कम्युनिस्ट होते हैं, आप बताइए कितने लोगों के लंबे बाल हैं। फिर कहा ये अर्बन नक्सल है, मैं कभी नक्सल नहीं रहा हूं, कम्युनिस्ट होने की मेरी हैसियत नहीं है, मैं उतना काबिल भी नहीं हूं। ये एक आईपीएस ऑफिसर बोलता है, एसएसपी। और उसके बाद मेरा नाम एफआईआर में बढ़ाया गया, और हमारे पास सिर्फ 302 बचा है, कोई धारा नहीं छोड़ी गई है। 307 से लेकर 18 धाराएं लगाते हुए 120 बी, और सारी अगले दिन हमें ये बताएगा कि मास्टरमाइंड है, सरगना है। हर अखबार में हमारे कितने इंटरव्यू छप चुके हैं, कितनी चीजें, हम लोग वहां बहुत बड़ा फेस्टिवल कराते हैं, कल्चरल फेस्टिवल, आप सर्च कर लीजिए कबीर फेस्टिवल, 10-15 सालों से दस्तक यूथ फेस्टिवल, कौन नहीं जानता। लेकिन ये ब्रुटैलिटी करी गई है, पानी तक नहीं दिया गया है, जेल में 10 बजे जाके रात में बच्चे तड़प रहे थे तब पानी मिला है। तो ये तो हुई हमारे यहाँ का ह्यूमन राइट्स। आप देखिए कि जिन केस में है उसमें जमानत नहीं मिल सकती है, हम लोगों को सेशन से जमानत मिली है, पहली सुनवाई में जमानत मिली है, 20वें दिन हम लोग बाहर आ चुके हैं, ये उनके पास एक एविडेंस नहीं है, और एक एविडेंस नहीं है, उन्होंने हम सबको इस तरीके से करा। तो ये जो पूरा दौर है ये बहुत मुझे लगता है कि ये बिल्कुल लग रहा है कि फासिस्ट भारत बनाम डेमोक्रेटिक भारत है, आप बच सके तो बचा ले, और बस आप सबका सहयोग रहे, ये लड़ाई रहेगी, लोग बहुत गुस्से में हैं, और हम आगे इसे ले जाएंगे। सो यहाँ पर बैठे हुए सभी पर्सन्स को, पर्सनालिटीज को बहुत धन्यवाद। अच्छा, और खास तौर से मैं मीडिया को जो है बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि वो यहाँ पर आए हैं हमारे कवरेज के लिए, क्योंकि लखनऊ में तो मीडिया बैन कर दिया गया है, हमारे लिए जो है हमारे किसी भी दर्द को, हमारी किसी भी आवाज को सुनने से मना कर दिया गया है मीडिया को, तो यहाँ की दिल्ली की मीडिया को मैं बहुत शुक्रिया और धन्यवाद करना चाहूँगा। मैं अपनी बात शुरुआत करना चाहूँगा कि मैं पिछले 3 साल से एज ए सोशल एक्टिविस्ट काम कर रहा हूँ, मैंने अपने जॉब को छोड़ा एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर मैथमेटिक्स, और 19 तारीख को परिवर्तन चौक पे जो प्रदर्शन हुआ वो प्रदर्शन में मैं एज ए पीसफुल प्रोटेस्टर शामिल हुआ, और उस प्रोटेस्ट में जो इस देश के बुद्धिजीवी वर्ग रहे हैं, संविधान बचाओ देश बचाओ अभियान के माध्यम से हम लोग वहाँ पर शामिल हुए, जिसके प्रेसिडेंट प्रोफेसर रमेश दीक्षित जी रहे, वाइस प्रेसिडेंट प्रोफेसर रूपरेखा वर्मा जी रहे, और कन्वीनर अमित जमाई जी रहे। तो हम लोगों का प्रोटेस्ट जो है बिल्कुल शांतिपूर्वक चल रहा था, करीब 4:15 के आसपास जिस जगह पर हम लोग वहां पर खड़े हुए थे बैरिकेडिंग के पास, सभी लोगों से अपील कर रहे थे पीसफुल प्रोटेस्ट के लिए, तो 4:15 तक 3:45 तक प्रोटेस्ट हमारा इतना बेहतरीन रहा है कि सभी लोगों ने उसको सराहा। लेकिन 4:15 के बाद एक ब्लो आया, जहां जिस बैरिकेडिंग के पास खड़े हुए थे पीछे से बहुत जबरदस्त ब्लो आया और बैरिकेडिंग टूटी, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को अपनी जान बचाकर भागना पड़ा। भागने के दौरान मुझे मेरी कलीग कह लीजिए या संविधान बचाओ देश बचाओ अभियान की सदस्य सदफ जाफर से मेरी मुलाकात हुई, और उनको मैं खींच करके आगे बढ़ा। उस दौरान पत्थरबाजी शुरू हो चुकी थी,
तो जिस तरफ हम लोग अपने आप को बचा करके भाग रहे थे उस तरफ भी बैरिकेडिंग लगी थी, प्रेस क्लब वहां पर एक है, तो उस बैरिकेडिंग को हम लोग क्रॉस नहीं कर पाए, तो बैरिकेडिंग क्रॉस नहीं कर पाए और वहीं पर हम लोग खड़े हो गए। तो उस ड्यूरेशन पर बहुत सारे पत्रकार बंधु भी थे जिनसे हम लोग अपील कर रहे थे कि प्लीज आप लोग जाएं आगे जा करके, जो लोग वहां पर अटैक कर रहे हैं, जो लोग पत्थरबाजी कर रहे हैं, उनका आप जो है वीडियो लीजिए ताकि उनकी शिनाख्त हो सके। तो काफी समय बीत गया, मुश्किल से 5-10 मिनट जब लगा तो पत्थरबाजी इतनी तेज होने लगी कि उसके जस्ट बगल में एक फैब इंडिया है, फैब इंडिया के बगल में किसी का घर रहा होगा, उन्होंने अपने गेट खोले, वहां पर जो भी लोग खड़े हुए थे उनको सबको अंदर लिया ताकि उनकी जान बच सके। तो उस ड्यूरेशन पे करीब हम लोग वहां पर 1.5 से 2 घंटे लगातार वहां पर खड़े रहे, लगातार पत्थरबाजी हुई जिसको हम लोगों ने गेट के अंदर रहते हुए देखा। जब ये सारा मामला शांत हो गया करीब 5 बजे के आसपास हम लोग बाहर निकले, क्योंकि बैरिकेडिंग लगी हुई थी जिसकी वजह से मैं निकल नहीं पा रहा था, मेरे साथ सदब जाफर जी थी, उनको लेकर के हम लोग आगे बढ़े। तो परिवर्तन चौक पर जैसे ही पहुंचे हम लोग, सडनली जो है मेरे ऊपर पुलिस ने अटैक किया, इतना ब्रूटल अटैक किया कि आज भी मेरा सर में भी स्वेलिंग है फिलहाल। आई लॉस्ट माई कॉन्शियसनेस फॉर 5 to 10 सेकेंड और उस ड्यूरेशन पे उन्होंने इतना ब्रूटल अटैक किया है जिसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूं। तो अटैक्स 1 time, 2 time, 3 time, 4 time and 5 times मेरे ऊपर अटैक हुए हैं, जब तक मुझे सेल के अंदर नहीं ले गए तब तक वहां पर जो है पिटाई हुई। उसी दौरान क्योंकि बताना जरूरी है मेरा कि एक लेडी कांस्टेबल आई, उस लेडी कांस्टेबल ने क्या समझा, मेरे ऊपर अपने हेलमेट से लगातार अटैक किया, मेरे सर पर हेलमेट टूट गया उसका, लेकिन उसकी जो ब्रूटैलिटी थी वो खत्म नहीं हुई। तो मैं ये तो एक एक्सप्लेनेशन है, पिटाई तो हुई है, बहुत सारी चीजें हुई हैं, मैं उसको बहुत ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करना चाह रहा हूं। मैं सिर्फ यहां पर आपके सामने ये बात रखने आ रहा हूं और ये कहना चाह रहा हूं, सबसे अपील भी करना चाह रहा हूं कि जो भी अटैक हुए हैं ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो मूवमेंट शुरू हुआ है, जिस चीज के लिए हम लोग आगे आए हैं, उसके लिए आज सभी को जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनको आगे आना चाहिए और इस जो मूवमेंट खड़ा हुआ है उसको आगे लेकर के जाएं, क्योंकि लखनऊ में जिस तरह से इस मूवमेंट को खत्म किया गया है, आज पॉलिटिकल पार्टीज अगर सामने निकल के नहीं आएंगी तो इस देश के जो नौजवान हैं, महिलाएं हैं, इस देश में जिस तरह से लकीर खींची जा रही है हिंदू बनाम मुस्लिम, वो एक लकीर कहीं पत्थर की लकीर न बन जाए, इसके लिए सभी पॉलिटिकल पार्टीज को सामने आना चाहिए, अपने जो इंटरनल या पर्सनल इश्यूज हैं उनको पीछे रख करके। अगर वो पीछे नहीं आते हैं तो उनका बनाया हुआ जो षड्यंत्र है, ये जो साजिश है, ये सदियों तक चलने वाली है। जिस तरह से पिछले कुछ समय पहले राम मंदिर का जो मामला खत्म किया गया वो सदियों चला है, एक शताब्दी तक चला है। तो अगर इस ड्यूरेशन पर पॉलिटिकल पार्टीज का आना बहुत जरूरी है ताकि उन लोगों की रक्षा कर सके जो इस मूवमेंट में बिना किसी बुलावे के आए। मेरे सामने महिलाएं खड़ी थी, बच्चियां खड़ी थी, 10-10 साल की बच्चियां खड़ी थी जो इस प्रोटेस्ट के लिए जो है पीसफुल तरह से खड़े हुए थे, उनके लिए आप सभी लोगों को सामने आना चाहिए और इसके लिए मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा। दूसरी बात मैं कहना चाह रहा हूं कि मेरा जो आइडेंटिटी है, मेरी जो आइडेंटिटी है इस देश में, इस देश की सबसे निकृष्ट आइडेंटिटी है, सामाजिक जो आइडेंटिटी हम लोगों ने सदियों से झेली है, उन लोगों को भी बचाने के लिए आना पड़ेगा, क्योंकि मुसलमान का मामला नहीं है ये, इस देश के एससी एसटी ओबीसी का मामला है, उनके साथ भी होने वाला है और ये इनडायरेक्टली बिल्कुल भी जो तैयार नहीं है उनके सामने ये जो चीज नजर आएगी उसको मैं एक्सप्लेन करके मैं आपको जरूर बताना चाहूंगा, क्योंकि मैं उस दर्द को महसूस करता हूँ, उस पीड़ा को महसूस करता हूँ कि लोग किस तरह से हमारे ऊपर अटैक करते हैं। मुझे जिस तरह से मेरा नाम लेकर के मुझे थाने में मारा गया है, कहां है साला पवन राम अम्बेडकर, उस चीज को मैं भूल नहीं सकता हूं, क्योंकि उस सेल में 39% थे, उन 39% में आई वॉज द अलोन नॉन मुस्लिम पर्सन और मुझे खींच करके मारा गया है। तो ये चीज बहुत जरूरी है, हमारे लोगों को सामने आना चाहिए, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो ब्राह्मणवाद के खिलाफ खड़ी होती हैं, जो मनवाद के खिलाफ होती हैं। मनोज सर के मैंने बहुत सारे लेक्चर सुने हैं, इन्होंने हर तरह से जो है हमारे लोगों के प्रोटेक्शन की बात कही है। तो मैं चाहता हूं कि जो भी लोग
इस देश में मानवतावादी व्यवस्था की सपोर्ट करते हैं, उसके साथ खड़े होते हैं, एससी एसटी ओबीसी की सुरक्षा के लिए भी खड़े हूं, उसके मैं एक दो एग्जांपल्स जरूर देना चाहूंगा। सीए के जो इम्प्लीकेशंस होंगे, जो रिजल्ट्स निकल के आएंगे, उसका क्या मतलब होगा, जहां तक मेरी अपनी एनालिसिस रही है उसको मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। जो लोग बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से, मैं स्पेशली अपनी बात इसलिए कहना चाह रहा हूं ताकि वो चीज क्लियरली नजर आए, मेरा इस देश में जो सम्मान है वो सबसे निकृष्ट है, क्योंकि मेरी जो आइडेंटिटी है आप भी समझ सकते हैं, वो जातीय गाली आप देकर देखिए जो इस देश की सभी गालियों पर भारी पड़ती है। मैं उस कम्युनिटी से आता हूं जो राह चलते गाली देते हैं, तो जो बांग्लादेश से लोग आएंगे हमारे समाज के, उनका क्या सम्मान हो सकेगा, क्या उनकी एजुकेशन की बात हो सकेगी, क्या उनके एम्प्लॉयमेंट की बात हो सकेगी, लैंड कौन देगा उनको रहने की। बिहार में रहने वाले लोग आज भी चूहे खा के जिंदा है, पूर्वांचल में आप चले जाइए एक इंच की जमीन नहीं है, उड़ीसा में लोग किस तरह से चावल सड़े हुए खाते हैं, उनके लिए फिक्र नहीं है, जो बांग्लादेश से आएंगे उनकी क्या फिक्र करेंगे। मैं जरूर कहना चाहूंगा इस बात को आप लोग उठाइए, किस तरह से वो लोग इस देश में लाए जाएंगे, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है, क्या उनके बीच में वो लोग भी आ सकते हैं जो इस देश को तबाह करना चाहते हैं, क्या इसके लिए जो है कोई मैकेनिज्म है, कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया गया है। मोदी सरकार से अगर पूछा जाए कि पाकिस्तान से अगर कोई हिंदू आ रहा है या आना चाहता है तो क्या उसकी स्क्रूटनी की गई, क्या वो इस देश में आतंक फैलाने के नाम पर भी आ सकता है, हिंदू बनकर, बौद्ध बनकर, जैन बनकर, पारसी बनकर, और जो भी चीज उनको दी गई है, सिर्फ मुसलमान ही नहीं, इस तरह के नाम लेकर के इस देश में आ सकते हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं दूंगा, अगर अजीत डोभाल पाकिस्तान में मुसलमान बनकर के जा सकते हैं, वहां की इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, तो इस तरह के लोग इस देश में आकर के इस देश की इंटरनल सिक्योरिटी को जो है डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, इसके लिए भी मैकेनिज्म बनाना चाहिए। हम वेलकम करते हैं जो लोग वहां से प्रताड़ित हैं, आए स्वागत है, लेकिन क्या उनको जमीन मिलेगी, किस तरह की एजुकेशन मिलेगी। आज भी मैं प्राइमरी में देखता हूं जिस तरह से बात किया जाता है, ये सारा हरिजन का बच्चा है, इसको नहीं पढ़ाना चाहिए, मैडम्स बोलती हैं, टीचर्स बोलते हैं, तो वो लोग जो आएंगे उनको किस नाम से बुलाया जाएगा, उनका रिस्पेक्ट हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। और रही बात मुसलमानों की बात मैं जरूर कहना चाहूंगा, 19 लाख से भी ज्यादा लोग, लास्ट जो लिस्ट एनआरसी आई है उसमें 13 लाख से भी ज्यादा लोग जो है नॉन मुस्लिम है, उनको कहां लेके जाएंगे, और जो बचे हुए इस्लाम को मानने वाले लोग हैं वो पशमानदा मुस्लिम्स हैं, वो गरीब हैं, मजदूर हैं, वो दर दर की ठोकरें खाने वाले लोग हैं, उनको या तो डिटेंशन सेंटर में डाल करके मार दिया जाएगा, या तो इस देश की जो ब्राह्मणवादी मानववादी व्यवस्था है उनको हिंदू धर्म में ला करके उसी जाति व्यवस्था में डाल करके उनको मानसिक और शारीरिक रूप से गुलाम बनाया जाएगा। ये आप बेसिक एनालिसिस है, आप इसको जरूर कोट करिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। और इस चीज को लेकर के और भी हमारे पॉलिटिकल पार्टीज के लोग हैं, इसको बात रखेंगे, ये मेरा इंटरनल रहा है मामला। और जो ब्रूटैलिटी हुई है उसको लेकर के मुझे कोई जो है नहीं कहना, ब्रूटैलिटी हुई है, ब्रूटैलिटी को हम सहेंगे और इस लड़ाई को आगे बढ़ाएंगे। इस देश में धर्म के नाम पर कोई भी लकीर नहीं खींच सकता, बाबा साहब के बनाए हुए संविधान को किसी भी तरह से डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता। यूनिटी, इंटीग्रिटी और इस देश में जो बंधुता की भावना है उसको हम खत्म होने नहीं देंगे, हम बाबा साहब के बनाए हुए संविधान को जिंदा रखेंगे, इस देश में मानवता को जिंदा रखेंगे, इस देश में सभी धर्मों को जिंदा रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वो आपने अपने हाथ से कानों से सुना, मकसद हम लोगों का ये था कि जो हालात लखनऊ में है वो देश के हर कोने में है, हर तरफ इसी तरह की जाति और जुल्म, और जहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वहाँ तो उसे क्या नाम दिया जाए मैं कह नहीं सकता, ना जंगल राज से कुछ परे है। संक्षेप में मेरा इतना ही कहना है, ये जो साथी हम लोगों ने यहाँ बुला करके आपके सामने रूबरू बातचीत कराई है,
कुछ घायल लोग हैं वो यहाँ नहीं पहुँचे हैं, हम चाहते थे उनको भी आपके साथ सामने खड़ा करते। जो इमरजेंसी, हम लोग इमरजेंसी में बंद थे लेकिन बाहर लोग सुखी थे। जब हम इमरजेंसी में बंद थे तो हमारी आज़ादी भर बंद थी, हमारी आज़ादी भर कैद थी, लेकिन देश की जनता जो है वो कोई किसी तरह की दिक्कत उसको नहीं थी। आज ऐसे मुकाम पर हम हैं कि उल्टा हो रहा है, यानी जो बाहर है वो भी तंग और तबाह है और जेल में जो जा रहा है उनकी हालत आपने अभी सुनी। ऐसी हालत इमरजेंसी में नहीं थी। हम तो जयप्रकाश जी और हम दोनों साथ बंद हुए थे, ऐसी हालत थी। जैसी हालत आज ये दिल्ली है, हम 43 बरस से दिल्ली में हैं, कभी हमने नहीं देखा कि जो विश्वविद्यालय है यूनिवर्सिटी कॉलेज छोड़ दीजिए, जो विश्वविद्यालय नामदार विश्वविद्यालय है प्रसिद्ध और इनकी जो एजुकेशन की इतिहास है उसमें अभी मेरे साथ ही है सीताराम येचुरी, उसी यूनिवर्सिटी से निकले हुए आज देश में संघर्ष करने वाले नौजवानों में सबसे आगे हैं। 70 बरस में कभी किसी कॉलेज तक में दिल्ली में तो विश्वविद्यालय में जो गुंडे हैं वो नकाब पहन करके लाठी डंडे राड कुलाड़ी फरसे और कुलाड़ी चलाई नहीं दिखाई है। दिल्ली भारत की जनता ने जिनके हाथ में संपूर्ण सामर्थ्य दिया है, आप सब लोग वरिष्ठ साथी भी हैं और नए लोग भी हैं, मैं निवेदन करना चाहता हूं इतिहास की याद दिला के आपको कि बहुत सरकारें रही जिनके खिलाफ हम लोगों ने संघर्ष किया है, जेल गए, लाठी चार्ज हुआ, सब कुछ देखा हम लोगों ने, लेकिन पहली सरकार है ये कि सरकार जो है वो जुलूस जलसा निकाल रही है, वो मांग कर रही है कि डबल सी डबल लगना चाहिए, NRC लगना चाहिए, NPR लगना चाहिए। अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि वो इंद्रदेव से मांग कर रहे हैं कि भगवान से मांग कर रहे हैं, किससे मांग कर रहे हैं। ये सारी सामर्थ सारी ताकत इनके हाथ में होने के बाद ऐसा बेहुदा काम आपने देखा लोकतंत्र में कि सरकार जो भगवान परमात्मा है इसके बाद तो इतनी ताकतवर रहने के बाद वो जुलूस जैसे निकाल रही। हाँ मैंने एक बार जरूर देखा इमरजेंसी के पहले इंदिरा जी के यहाँ लोग जाया करते थे, लोग डिमॉन्स्ट्रेशन करते थे। और हाँ एक बात भी सच है कि ये CPI के लोग जरूर उस समय डिमॉन्स्ट्रेशन करते थे, लेकिन सरकार का आदमी मैंने नहीं देखा आज तक कि यहाँ शाहीन बाग में महिलाएं माँ बहन बेटियां बैठी हैं, कोई किसी को दिक्कत कभी नहीं हुई। इन्हीं ने ही बैठ करके वहाँ ऑर्गेनाइज करके लोगों को निकाला के रास्ता। मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत आभार मानता हूँ, उनने फिर गेंद इनके पाले में डाल दी
कि आप ही इसका इंतजाम करिए, कैसा करो कैसा करना, ये हमारे पास क्यों आ रहे हो? ऐसा नहीं क्या क्या? हाँ, मैं चंद्रशेखर के मामले में माफ करना, मैं ये निवेदन करना चाहता हूँ कि वो जो जुलूस निकला है वो इन्हीं का है। हम बहुत दिन से इनके साथ रहे, हम जानते हैं इनको, ये इन्होंने कराया है। ये किसी को मतलब यानी कहीं भी किसी आदमी से गुस्सा नाराज हो जाए तो फिर जो जेएनयू में किया इनने वो ये काम करते हैं। ये जबलपुर यूनिवर्सिटी में भी जब मैं जेल में बंद था तो इंजीनियरिंग कॉलेज में घुस करके गुंडों ने उनको मारा था, यानी हरिशंकर परसाई को 2-3 लाठी मार दी इनने। ये इसी तरह का काम करते हैं। मेरी निवेदन आपसे ये है कि इमरजेंसी तो दिखती थी, उसमें चंद लोग दिक्कत में थे। आज देश में अघोषित इमरजेंसी है, दिखती नहीं है। हर घटना की अलग अलग चर्चा होती है। आज का लोकतंत्र जो है उसमें जो आईन है, संविधान है, हमारे देश में हजारों में धरती जब से आई है तब से एक ही किताब आई है, रामायण है, गीता है, कुरान है, बाइबल है, ये तो रूहानी किताबें हैं। यदि एक किताब है जिसमें सड़क, पानी, बिजली, खेत खलियान, इज्जत मान सम्मान, एनवायरमेंट, नौकरी, उद्योग, धंधा, वो है आईन, वही खतरे में है, उसको बचाना है। यही मेरी विनती, और जो इन लोगों के साथ नहीं, देश भर में जिनके साथ हुआ है उसके लिए भी हम लोग यहाँ विरोध के लिए बैठे हुए। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बुरे दिन चल रहे हैं देश के लिए, समाज के लिए, हमारे और आपके लिए। प्रधानमंत्री जी कहते हैं कपड़ों से पहचाना जा सकता है, मैं तो कहता हूँ नाम से भी पहचाना जा सकता है। दारापुरी कबीर नाम में है, वो सबसे बड़ा गुनाह है आज के दिन में कि नाम में कबीर है। और इधर अंबेडकर, ये तो टॉप क्लास के गुनहगार हैं जिन्होंने खुद भी अपनी पीड़ा में ये बात कही। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि कोई अगर इसको कमतर आंक रहा है, ये तो कुछ आपने टेस्टिमोनीज देखी, दारापुरी साहब का हो, कबीर साहब का हो या अंबेडकर जी का हो, ऐसी टेस्टिमोनीज पूरे देश में बिखरी पड़ी है। हम लोग थोड़े प्रिविलेज्ड हैं कि यहां आकर के बैठ करके बात कर पा रहे हैं। कल्पना करिए कि अगर पुलिस के एक आईजी को ये कहा जाए कि जो मर्जी मेरी आई मैंने लिख लिया, तो मेरे गांव के खंतर मियां को या राकेश यादव के साथ क्या व्यवहार हो रहा होगा, फलाना मिश्रा के साथ क्या व्यवहार हो रहा होगा, ये हम सब के लिए सोचने की चीज है। मैं बार बार आप लोगों को इस संवाद में इसलिए ला रहा हूं कि ये लड़ाई एक दिन की नहीं है। प्रधानमंत्री जी भी मुगालते में ना रहे कि कपड़ों से पहचान लेंगे, ये कर देंगे। अद्भुत ये आंदोलन है। मैंने तो जेपी आंदोलन में 8 वर्ष की उम्र का था, लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में इतना स्वतः स्फूर्त आंदोलन नहीं देखा। और हम पॉलिटिकल पार्टीज में से किसी को ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि हमने इस आंदोलन को पैदा किया। हम तो मायूस होकर के लोकसभा राज्यसभा में हार चुके थे। ये तो लोगों ने बाएं हाथ में काली पट्टी बांधी, दाहिने हाथ में संविधान लिया, कांधे पे तिरंगा लिया, निकल पड़े पहचानों कपड़े से, यही हमारे कपड़े हैं। एक चीज मैं जरूर कहना चाहूंगा उत्तर प्रदेश के केस में, मैं उत्तर प्रदेश के लिए चिंतित हूं एक नागरिक के रूप में, एक पॉलिटिकल पार्टी के रूप में नहीं। एक व्यक्ति जो मठ से ज्यादा सोच ही नहीं सकता, जिसका पूरा वैश्विक दर्शन मठ की सीमाएं निर्धारित करती हैं, आपने उसके हाथ में उत्तर प्रदेश दे दिया। बिल्कुल फलाने के हाथ में नारियल वाली बात। और मैं उनके दल का नहीं हूं, लेकिन इतना कह सकता हूं उनके पास इससे बेहतर विकल्प है। न जाने क्या मजबूरी है कि मैंने कई मुख्यमंत्री देखे हैं जिनके खिलाफ आंदोलन किया है। वामपंथी आंदोलन का हिस्सा था तो बिहार के एक मुख्यमंत्री के खिलाफ हम लोग सड़कों पे थे, थाने हाजत में भी ले जाए आते थे, लेकिन किसी मुख्यमंत्री को यह नहीं कहते सुना बदला लेंगे। अरे आप मध्ययुग में नहीं हो, आप राजा महाराजा नहीं हो कि मन थे तो किसान की फसल लूट लेंगे कि अगर बादशाह का मन हुआ। तो ये जो बदले की जुबान है, जिसकी प्रतिध्वनि आपको बंगाल से मिलती है, जिसकी प्रतिध्वनि आपको दिल्ली में बैठे बड़े बड़े सत्ता प्रतिष्ठान के लोगों से मिलती है, ये प्रतिध्वनि सिर्फ दारापुरी जी, अंबेडकर साहब या दीपक कबीर तक महदूद नहीं रहेगी। इसकी जद में हम सब आएंगे और हम आ रहे हैं।
इसलिए ये लड़ाई मुकम्मल अंजाम तक चलेगी। हो सकता है आर पार की भी हो, मैं ये भी कह सकता हूं हो सकता है हम हार जाएं, लेकिन हारते हुए यह एहसास होगा कि संविधान बचाने के लिए हम हार गए, जो संविधान मिटाने वाले थे वो जीत गए। शुक्रिया, जय हिंद। At the outset, on behalf of my party, the CPI, I express solidarity with the victims, complete support to the victims. What we witness today in Uttar Pradesh is nothing but state-sponsored violence, state-sponsored terror. Ever since BJP came to power, we are seeing there is increase in the crimes, attacks committed against Dalits, Adivasis, minorities and women in the state of Uttar Pradesh. I had been to Sonbhadra. I saw all the tribals were massacred in Uttar Pradesh. We all know what happened in Unnao and across the state of Uttar Pradesh, how the marginalized people, the downtrodden sections are being attacked. We saw how the Dalit activists were arrested and put behind bars in the state of Uttar Pradesh when one was organized. Now after Citizenship Amendment Act, they have increased the attacks on all sections, on all sections. Here I would like to underline the Prime Minister and the Home Minister abuse the opposition parties. They accuse the opposition parties as though we are spreading lies. The Prime Minister and Home Minister, they spread lies. They have no argument. They have no answer to the questions raised by the people all over the country. Citizenship is an issue settled in the Constituent Assembly. Dr. Ambedkar, Sardar Patel, and galaxy of leaders debated the question of citizenship, and they have all come to one conclusion. Citizenship cannot be linked with any religion. Religion cannot be the basis for citizenship. Settled issue, and Sardar Patel was there. Now it is Prime Minister and Home Minister. They spread lies, and they do it ever since they came to power. Even abrogation of Article 370, they said Patel was opposed to Article 370. Everyone knows, those ordinary children who study the history, they all know Sardar Patel was for Article 370. And it was debated, discussed in his residence. And Gopal Swami Iyengar, Patel, Jawaharlal Nehru, finally Sheikh Abdullah, they discussed and they agreed upon Article 370. When it went to Constituent Assembly, Dr. Ambedkar, being the chairman of the drafting committee, he agreed, he went along with the majority. Now the Prime Minister and Home Minister, they are spreading lies, they are accusing the opposition parties, they are abusing the opposition parties. They have no argument. They have no argument. They have no answer. Now the Citizenship Amendment Act, as it is there, and people are protesting. The students are protesting. Students are protesting. JNU, Jamia, Jadavpur, Chennai, all over, the students are protesting. Even today, one BJP, so-called ideologue, has come out with a statement, JNU DNA is anti-national. JNU DNA is anti-national. He claims to be an ideologue of BJP. He lives in Chennai. I can go on giving examples like that. If anybody questions the government, he or she becomes anti-national, urban Maoist. If anybody
criticizes the policies, he or she becomes urban Maoist. What is happening in India? Are we a democracy or are we a fascist state? What we witness is nothing but fascism, fascism, absolute fascism in action. We see it in campuses, institutions of higher learning, and we see it across the country. That is why we are here, to question the government, challenge the government. Government cannot take people for granted, the country for granted. And here there are secular democratic forces. Who can challenge the government? Who are challenging the government? And it is not to challenge the government for the sake of challenge. We want to defend, we want to save the constitution, we want to save democracy, we want to save the nation thereby. That is why we are all here. And they explained their experiences. And there are thousands of people who are not here, who could not come here to share their experiences. That is the common experience of all sections of the people across the country. Country is at a critical point, passing through a very, very turbulent times. And we all should stand together and fight this fascist menace that has captured the political power. We all should come together to challenge this government and force the government to repeal the Citizenship Amendment Act. And here they explain their experiences. We share the experiences. We understand their difficulties, the mental agony, anguish, and we also feel the same way. It is not that we keep quiet here. All the political parties are concerned. We are all anguished, and that is why we have undertaken a series of campaigns in order to save constitution, save democracy on 23rd January. On 23rd January, it is Netaji's birthday, and we want people to come together and take a pledge and articulate the resolve that we will save this country, we will save the constitution at any cost, and the government, the dispensation cannot take us for granted. In the same way, January 26, Republic Day, it is secular democratic republic. Dr. Ambedkar made it very clear. India should and can continue as secular democratic republic. It can never become a theocratic state. And there was pressure on Ambedkar. And Ambedkar made it clear, if at all Hindu Rashtra becomes a reality, that will be the calamity for India. That is none other than Dr. Ambedkar. Those who talk in terms of theocratic state, it is arrant nonsense. That is what Ambedkar described. This January 26, we all should stand up in order to save our secular democratic republic. Then January 30, it is Mahatma Gandhi's martyrdom day, father of the nation. If at all one single message we should draw from the life of Mahatma Gandhi, that is Hindu-Muslim unity, social harmony, communal amity. That is what Mahatma Gandhi stood for. And today, what is happening? The secular democratic fabric is broken, destroyed, and Muslims and minorities are targeted. How can we tolerate? India is a secular democratic republic. Mahatma Gandhi stood for Hindu-Muslim unity. We should understand. And that is why the political parties have undertaken series of campaigns, and it is not an end. And it is beginning, and it is a continuing campaign, and we will have to fight the BJP-RSS combined. We will have to save nation. We will have to save constitution. We will have to save democracy, democratic polity of our country. So friends, we assure you, we are all together. And it is our common struggle. And we will have to fight together. We will have to move together. Yes, we were all protesting very peacefully. There was a call, as you already have been told. And we were all protesting peacefully. And then the arson took place. I and Pawan Rao Ambedkar stayed back. There was also one of the media person who was hurt on his lip,
So we decided to stay back and give him some first aid or something. And then the arson reached to a level where he could not run away. So we decided, I decided, and him too. We were both making videos, offline as well as online. Offline videos have been all erased by the UP police because they hacked into our phone after it was confiscated. लेकिन हमने फेसबुक लाइव बहुत किया था तो फेसबुक लाइव जब हम कर रहे थे उसमें ये बिल्कुल दिखाई दे रहा था कि किस तरह से वहाँ पे यूपी पुलिस कुछ कर नहीं रही थी उस वक्त वो इत्मीनान से टहल रहे थे वो कुछ कर नहीं रहे थे हम मतलब इट वाज वेरी वियर्ड दैट सो मच ऑफ आर्सन एंड स्टोन पेल्टिंग वाज टेकिंग प्लेस एंड दे वर वेरी कैजुअली वॉकिंग सो वी सेड दैट यू नो आई एक्चुअली कॉल्ड आउट टू देम They weren't doing anything. And then after the thing subsided, and there was arson on three sides. So we were right there in the middle of it. And then when things subsided, we decided to film it as we walked towards our vehicles. So because we hadn't done anything, because we knew that most of the police people who were present, they were witness to the fact that we were not doing anything. So we decided to move right through them towards our vehicle. There was no fear. And suddenly one of them called out, thandak mil gayi aap logo ko. And before we could understand, I saw Mr. Ambedkar being brutally beaten with batons, his hair being pulled, and these women caught hold of me and said, aap bhi chaliye. Maine kaha, main kahan jaun? Bole, nahi, aap chaliye. To maine kaha, mujhe kahan leke ja rahi hai? Kya hai? Kya baat hai? And by then they started hitting me with baton on my legs. तो समझ में नहीं आ रहा था खैर तब तक ये लग रहा था कि हम डिटेन हुए हैं हमको सड़क के किनारे ले जाया गया मुझे एक थप्पड़ मार के जमीन पे बिठा दिया गया ये कहते हुए कि मैं मुझसे कहा बैठो तो मैंने कहा मैं बैठ नहीं सकती मेरी नीज में तकलीफ है सो दे स्लैप मी चश्मा गिर गया चश्मा उठाने के लिए मैं झुकी और मुझे धक्का दे के गिरा दिया गया एंड बाय देन मेरी नजर पड़ी पवन भाई पे तो पवन वॉज बींग बीटन ब्रूटली और एक महिला पुलिसकर्मी ने इनके सर पे हेलमेट दे मारा जो तीन टुकड़े में हो गया बट बाय देन ही वाज नॉट इवन रिस्पोंडिंग उनकी आंखें इस तरह से हो रही थी ही डिड नॉट इवन ब्लिंक हिज आईज एंड देन आई रियलाइज व्हाट इज गोइंग टू अनफोल्ड फिर उन्होंने मुझे मारना शुरू किया बेटन से मैंने अपने हाथ पेट के नीचे दबा लिए क्योंकि मैं देख रही थी कि लोगों के सर फट रहे थे आंखें ढक गई थी खून से दाढ़ियों से खून ड्रिप कर रहा था एंड देन हमें गाड़ी में डाल दिया गया जीप में बिना किसी महिला पुलिसकर्मी के और हमें थाने लाया गया वहां मुझे बाकी साथियों अलग कर दिया गया बाकी साथियों से अलग करने के बाद आई कुड हियर देम बीइंग बीटन फ्रॉम द वेयर द मेल डिटेनीज वर कैप्ट उनको लगातार मारा जा रहा था उनके चीखने की आवाजें आ रही थी और बहुत भद्दी गालियों की आवाजें आ रही थी जहां पे मेल डिटेनीज रखे गए थे मुझे अलग रखा गया फिर जैसे जैसे ये ऑफिसर्स आने लगे और उनके कांस्टेबल फीमेल कांस्टेबल्स अंदर आने लगे मुझसे मेरा नाम पूछा गया एंड देन दे वुड लाइक तुम लोग को दिक्कत क्या है हम तुमको क्या नहीं दे रहे हैं सरकार ने तुम्हें क्या नहीं दिया है एंड वो इस भव्य तरीके से कह रहे थे ऐसा लग रहा था कि अभी एनआरसी हो चुका है और हम लोग घुस बैठे हैं तो मुझसे लगातार वो जो कम्युनल स्लर था वो उन महिलाओं द्वारा मारे गए तमाचे से कहीं ज्यादा चोट पहुंचा रहा था वो लगातार मुझसे कह रही थी मेरा नाम पूछ के कि तुम जो हो तुम्हें दिक्कत क्या है क्या नहीं मिला है आप मतलब बहुत भद्दी भाषा में कहा आर यू नॉट प्रोड्यूसिंग चिल्ड्रन हियर तो मतलब इट वाज द कम्युनल स्लर व्हिच वाज पैथेटिक एंड देन दे स्टार्टेड स्लैपिंग माय फेस As and when they came, और उनमें से एक पुलिसकर्मी की कांस्टेबल की बाइक जल गई थी उसको फ्री हैंड दिया गया हमें मारने के लिए शी स्क्रैच्ड माय फेस शी स्क्रैच्ड माय हैंड शी पुल्ड माय हेयर बुरी तरीके से वो मुझे अपने नाखूनों से नोच रही थी मार रही थी बहुत भद्दी गालियां दे रही थी फाइनली जब रात होने लगी तो मैंने कहा कि मुझे फोन करवाइए मेरे परिवार को बताइए कि अगर मैं डिटेन्ड हूँ तो भी अरेस्टेड हूँ तो भी फोन मेरा हक है कि मैं फोन एक कर सकूं दैट्स माय लीगल राइट द फैमिली शुड नो वेयर आई एम और उन्होंने कहा मैडम के पास फोन है मैडम जब आएंगे होते होते 9 बज गया मैंने कहा मैडम कहाँ है आखिर तो कहा मैडम घर चली गई है तुम लोगों की वजह से वो थक चुकी है और अब वो सुबह आएंगी फिर जब देर रात हो गई तो करीब 10-11 बजे मुझसे कहा गया कि आईजी साहब बुला रहे हैं ये मुझे बाद में पता चला कि वो एक्चुअली आईजी नहीं थे
झूठ बोल के मुझे उस कमरे में ले जाया गया जहां पे एक सीनियर पुलिस ऑफिसर थे जिनको पत्थर लगा था और इस लेफ्ट चिन उनका चिन ब्लू हो चुका था और उनके साथ एक और था। मुझे लगा और तब तक मुझे अंदाजा नहीं था कि मुझे कहां ले जाया जा रहा है, तो मुझे लगा कि एक हाई रैंकिंग ऑफिसर के सामने पेश किया जाएगा तो मैं उनसे शायद कह सकूं कि बीइंग सिंगल माय टू चिल्ड्रन मस्ट बी वेरी वरीड अबाउट मी एंड दे शुड नो वेयर आई एम, इवन इफ आई एम अरेस्टेड दे शुड नो वेयर आई एम। तो मैंने सोचा था कि मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मुझे फोन मत दीजिए, आप फोन खोल के मेरे नंबर पे कॉल करके बता दीजिए कि मैं कहाँ हूँ। तो जब मैं गई, मैं दहलीज के अंदर भी नहीं गई थी कि उन्होंने बेहद भद्दी गालियां देना शुरू कर दिया और फिर उन्होंने कहा तुम कितनी पढ़ी लिखी हो, क्या सीए के बारे में जानती हो, कौन तुमसे क्या ले रहा है, और फिर अगेन दैट कम्युनल स्लर कि तुम लोग पाकिस्तान क्यों नहीं चले जाते हो, यहाँ रह क्यों रहे हो। और उसके बाद मतलब वो इतना ज्यादा शॉकिंग था, उनके बगल में किसी ने कहा वहां तक बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रही थी, अनदर सीनियर रैंकिंग ऑफिसर सेड कि वहां तक बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रही थी, इसके ऊपर 307 लगा, उसको जेल में सड़ाऊंगा, दीज वर द वर्ड्स दैट ही सेड। और उसके बाद मेरे साथ खड़ी पुलिसकर्मी से कहा, कांस्टेबल से, किसको थप्पड़ मारो, जो उन्होंने बहुत ड्यूटीफुली दो थप्पड़ मारे, लेकिन वो थप्पड़ों से सेटिस्फाइड नहीं थे, इसलिए उन्होंने सोचा कि खुद चल के आते हैं, मेरी तरफ गाली बकते हुए मेरे बाल खींच के बुरी तरह से मुझे नीचे झुकाया और फिर मेरे पेट पे और मेरे घुटने पे बहुत कस के लाते मारी। एंड देन देयर वाज नो होप इन एनी वे दैट माय फैमिली कुड बी कॉन्टेक्टेड। मुझे नहीं पता था मेरा क्या होने वाला है। लखनऊ में अ लॉट ऑफ पीपल नो मी, तो मुझे उम्मीद थी कोई तो मुझे ढूंढने आएगा, कोई तो आएगा, कोई कोई भी, पूरी रात में घर में ही हूं तो किसी को तो खबर होगी। एंड देन आई केप्ट वेटिंग द होल नाइट, एक्चुअली पीपल केम, दे वर लुकिंग ऑल ओवर फ्रॉम मी, हर थाने पे जा रहे थे, हर जगह जा रहे थे, और मुझे बताया गया कि हजरतगंज थाने भी आए लेकिन मुझसे 10 कदम दूरी पे उनको डिटेन कर लिया गया, लेकिन उन्हें नहीं बताया गया कि मैं वहीं अंदर बैठी हूँ। उनमें से एक थे SHO वहां के जो लगातार मुझे गंदी गालियां दे रहे थे और कह रहे थे, एक पर्टिकुलर गाली से खास तौर से बुला रहे थे जो बेहद भद्दी थी और अगले 24 घंटे के लिए वो मेरा नाम बन गई थी क्योंकि उसी नाम से ही बुला रहे थे उस गाली से, और बार बार कहते थे इसको कोने में बैठा लो, इसको जमीन पे कोने पे बैठा लो। तो मैंने कहा मैं नीचे अब तो बिल्कुल भी नहीं बैठ सकती हूँ क्योंकि अब मुझे दर्द है, मुझे बहुत मारा है, मुझे दर्द है, मैं नहीं बैठ सकती हूँ। तो मुझ पे तरस खा के महिला कांस्टेबल ने कहा ठीक है आप इस कुर्सी पे एकदम कोने में बैठिए, अगर सर ने आपको देख लिया तो फिर मारते हैं, गाली देने आ जाएंगे, तो इसलिए प्लीज आप जब सर आए तो आप खड़ी हो जाइएगा, सर चले जाए तो आप बैठ जाइएगा। तो वो रात उठक बैठक करते हुए बीती। अराउंड 2 माई ब्लड प्रेशर रोज, आई वॉज फीलिंग वेरी अनईजी। मैंने कहा मुझे तबीयत बहुत खराब हो रही है अब, तो मुझे उन्होंने शिफ्ट किया दिखाने के लिए, ले गए मेडिकल के लिए सिविल अस्पताल, जहाँ मैंने धीरे धीरे डॉक्टर से भी कहने की कोशिश करी, मेरे परिवार को नहीं बताया गया है, और मुझे यहाँ चोट है, इधर चोट है, देखिए स्क्रैच है, ये है, तो उन्होंने कहा कि नाटक मत करिए, 160/100 है, मैं आपको इंजेक्शन दे देता हूँ, एक और इंजेक्शन दे देता हूँ, रेस्ट करिए। थोड़ी मुश्किल से 15 मिनट में लेटी थी बाहर ही स्ट्रेचर पे ठंड में, 19 की रात बहुत ठंडी थी, और फिर मुझसे कहा कि नहीं आप उठिए चलना है। मैंने कहा नहीं मुझे अभी भी अनईजी लग रहा है, तो उन्होंने एक इंजेक्शन और दिया। मैंने कहा कोई महिला डॉक्टर हो तो मैं अपने आप को दिखा सकती हूँ कि मुझे और कहाँ चोट लगी है, क्योंकि बहुत दुख रहा है मेरा कंधा और पीठ, और मेरी नी के नीचे बेटन पड़ा था जो बहुत दुख रहा था नी के पीछे। तो उन्होंने कहा कि नहीं नाटक मत करो, यहाँ गर्म जगह में रुकने की चाह रही है, ये लेटना चाह रही है, इसको लेके जाओ। नेक्स्ट मॉर्निंग व्हेन मिस्टर दीपक कबीर वॉक्ड इनटू अराउंड 10-11 o'clock व्हेन ही वॉक्ड इनटू द महिला थाना, तो वो स्ट्रेट अंदर आ गए समहाउ। एंड व्हेन ही वॉक्ड इनटू, इतनी देर के बाद कोई अपना जान पहचान का पहली बार दिखाई दिया था, तो सेंस ऑफ रिलीफ होना चाहिए था। आई वॉज सो स्केर्ड कि अब ये भी आ गए, बिकॉज आई न्यू कि इनका क्या होना है अब। और फिर ये बाहर गए, उनको बाहर भेज दिया गया एक्चुअली, कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं, ये बाहर गए। और फिर इनकी आवाज और इन भद्दी गालियों की आवाज है, मारने की आवाज है। एंड देन आई सॉ हिम गेटिंग इनटू द पुलिसमैन। सो द होल आइडिया व्हाई वी आई वांटेड टू बी
क्लियर वो ये है कि पुलिस ब्रुटालिटी उस दोपहर 19 की हम आदमियों से कह रहे थे हम महिलाएं ह्यूमन चेन बना रहे हैं आप हमारे पीछे बैठिए आपको पुलिस नहीं मारेगी और उसी रात मुझे पेट पे लाते मारी जा रही थी मुझे गाली दी जा रही थी और मेरा नाम के हिसाब से जो कम्युनल स्लर है और जो पुलिस का कम्युनलाइजेशन है जिस तरह से मिस्टर योगी कहते हैं बदला लिया जाएगा और जिस तरह से बदले की भावना से यूपी पुलिस काम कर रही है दैट रियली नीड्स टू बी हाईलाइटेड कि वो लगातार एट्रोसिटीज कर रही है कि इतना क्रूर दमन करो कल जब मैं यहाँ हूँ तो मेरी बेटी ने बताया है कि प्रॉपर्टी अटैचमेंट का दूसरा नोटिस सर्व किया गया है तो हर तरह से हमें तोड़ने की कोशिश की जा रही है डराने की कोशिश की जा रही है ब्रूटली मारने की कोशिश की जा रही है जब हमें जेल ले जाया गया तब तक उनको ये नहीं था कि एक महिला भी साथ है मुझे जिस जगह बैठाला था वहां पे देवर स्ट्रिपिंग मेन एंड देवर शोइंग वो मार्क्स नोट किए जाते हैं मेडिकल होता है कि कोई एट्रोसिटी तो नहीं है द मेन वर बीइंग स्ट्रिप्ड इन फ्रंट ऑफ मी अंटिल आई जस्ट गेव अप इतना डिह्यूमनाइजेशन था एक महिला के तौर पर मेरा एक इंसान के तौर पर मेरा जिस तरह से मेरा डिह्यूमनाइजेशन किया गया कि फिर अल्टीमेटली मुझे कहना पड़ा मुझे यहां से हटा दीजिए मैं कब तक ये देखूं तो ये चेहरा है यूपी सरकार का और ये चेहरा है उनकी पुलिस का सो वी हैड द फोर टेस्टिमनीज टुडे एंड अ क्वेश्चन अराइजेस दैट व्हेन एन इलेक्टेड स्टेट गवर्नमेंट uses such fascistic methods to suppress dissent in an extremely communalized manner, then what is the way out? That is a critical question. Where are the other institutions which are supposed to defend human rights? Today in Uttar Pradesh, we are also involved in it and many other organizations have filed writ petitions in the Allahabad High Court. Today, the hearing, one of the hearings is there. We haven't heard exactly what has happened. So one aspect is, against this government, will the courts give any kind of relief? That is a question before us. The second question is, where is the National Human Rights Commission? There are institutions which have been mandated by India's parliament to stand up precisely in such situations. You will recall in Gujarat after the Gujarat genocide, when the central government did not do anything, it was the National Human Rights Commission under Justice Verma at that time who did have an inquiry and who brought some relief in its recommendations for those victims of that violence. But today, where is the National Human Rights Commission? Sadaf has said, she's told us she is going to appeal to the National Human Rights Commission. But the question is, why is there no suo motu notice of what has been happening? It is all over Uttar Pradesh, everybody knows about it. लेकिन वो है कहां उनका मैंडेट क्या है और हमारे अधिकार है या नहीं कि हम उनसे मांग करें लेकिन वो भी नहीं है और तीसरी बात है सुप्रीम कोर्ट की क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे सवालों पर स्टेट संबंधित मामलों में जब इतने लार्ज स्केल पर ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ उन्होंने हस्तक्षेप किया है लेकिन आज वो क्यों खामोश है तो ये तमाम मुद्दे हर नागरिक के सामने आज ज्वलंत रूप में खड़े हैं कि जो हमारे तथाकथित ऑटोनोमस और इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस भारत देश में हैं वो कहाँ है तो निश्चित रूप पर हम लोग पॉलिटिकल पार्टी के रूप में हमारे साथियों ने जो बताया है और उन्होंने स्वयं ये कहा है कि हमारे जैसे बहुत सारे लोग हैं हम लोगों ने चार जिलों में हमारे डेलीगेशंस गए हैं बहुत विक्टिम से भी हम लोग मिले हैं उन्होंने हमें कहा कि इस समय हम ऐसे आतंकी माहौल में जूझ रहे हैं कि हम दिल्ली आए या ना आए
ये भी हमारे सामने एक सवाल है। इसलिए बहुत सारे लोग, गरीब लोग, जिनकी घरों पर नोटिस पहुंचा गया है कि इतने लाख रुपया तुम्हें कॉम्पनसेशन देना है, तो आज वो भी डरे हुए हैं और इसलिए यहाँ राजधानी में आने के लिए अभी वो स्थिति नहीं है। लेकिन जो हमारे चार साथियों ने आवाज़ उठाई है, निश्चित रूप पर उनकी आवाज़ उन आवाज़ों में है। तो आखिर में जो हमारी डिमांड्स है कि उत्तर प्रदेश सरकार के संबंध में, कि एक ये जो वैंडलिज्म हुआ है लोगों की प्रॉपर्टी का, उसका निश्चित रूप पर तुरंत कॉम्पनसेशन होना चाहिए। दूसरी बात यह है, जो झूठे ये तमाम केसेस लगाए हैं, जैसे दीपक कबीर ने बताया कि 307 से लेकर 302 छोड़कर बाकी सारे धाराएं हैं, तो उसके बारे में लीगली और आंदोलनात्मक किस रूप पे हम लोग उसका डिमांड उठाएंगे, ये भी एक सवाल है। और तीसरी बात है कि पुलिस के खिलाफ, पुलिस ने जो किया और आज भी कर रहे हैं, उनके खिलाफ निश्चित रूप पर कार्रवाई की ज़रूरत है। ये आंदोलन के ऊपर है, संघर्ष के ऊपर है, पॉलिटिकल पार्टीज की यूनाइटेड एक्शंस के ऊपर है, और हमारे साथियों ने जो हिम्मत यहाँ हिम्मत के साथ बोले हैं, हमारे सबकी तरफ से हम बहुत धन्यवाद देते हैं उनको, और यही आश्वासन दे सकते हैं कि एक साथ मिलकर इस फैशिस्टिक सरकार के खिलाफ हमारी लड़ाई जारी है। एक और बात है जो इस संबंध में नहीं है, कल रात को मैं खुरेजी में थी, सदफ भी थी हमारे साथ, हमारी बहन साहबा भी थी, पता चला कि बिल्कुल शांतिपूर्ण धरना जो चल रहा है वहाँ शाहीन बाग के बाद, कल रात लगभग 1:30-2 बजे पुलिस ने वहाँ जाकर ज़बरदस्त हमला किया है। वहाँ पुरुष पुलिस ने भी महिलाओं के ऊपर भी, जैसे सदफ ने कहा है, मतलब पुरुष पुलिस को यूज़ करके महिलाओं को के ऊपर हमला करने का कल रात राजधानी में भी हुआ, तो उसके संबंध में भी आज हमारा विरोध है और वहाँ हम लोग सब शाम को वहाँ जाके हम अपना विरोध प्रकट करेंगे। बहुत शुक्रिया है यहाँ पर आप चारों का, और सदफ जी आप आखिर पहुँच पाए, बहुत शुक्रिया आपका। और जो दर्दनाक बातें आपने जो बताई हमें, और ये महसूस दिलाया कि किस तरीके कितनी ज़रूरत है आज, कि अगर इससे अभी से लड़कर नहीं हरा सकते तो अपना मुल्क नहीं बच पाएगा। और इसके लिए हम राजनीतिक पार्टियों के यहाँ पर वरिष्ठ नेता हैं, शरद जी हैं, अपने कॉमरेड राजा हैं, मनोज झा हैं, और हम सब, मतलब जो कल 20 पार्टियाँ जो मिली उन सभी उसके अंदर हिस्सेदारी है, और ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो एक व्यापक एक जन आंदोलन का रूप देने की प्रयास है। और निश्चित रूप से कई बार लड़ चुके हैं, लड़ेंगे फिर से, लेकिन अफसोस की बात यह है कि जब गुजरात के अंदर जो कांड हुआ था तो एक प्रधानमंत्री हुआ करते थे जिन्होंने मोदी साहब को राजधर्म की बात कही, अब वही मोदी साहब खुद प्रधानमंत्री है तो ये बात कहने वाला भी कोई नहीं है आज देश में। अब ये याद दिलाना है तो सिर्फ जनता को दिलाना है, हमको और आपको, और हम ही सभी लोगों को दिलाना होगा, यही काम करेंगे। और आप सब लोग यहाँ पे जो आए, आप सबको थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग कम एंड बीन थ्रू दिस एक्सपीरियंस। Thank you.